आज का फ्रिज मैग्नेट बनाने के लिए मेरे पास सामान है 2.5 बाई 2.5 का एक कार्डबोर्ड, फैब्रिक ग्लू, मोती चेन, स्क्वायर में एक मिरर और यहाँ पर मैंने ये कपड़ा लिया है 5 बाई 7 इंच का, सेम साइज़ में फोम है, थोड़ी सी ओरिजिनल कौड़ी हैं और इसी में नीचे थोड़े से रंग बिरंगे बीड्स हैं। तो इतने सामान से आज हम फ्रिज मैग्नेट बनाएंगे और साथ में हमको चाहिए होगा एक परमानेंट मार्कर। कार्डबोर्ड और इस कपड़े से फोम को बीच में रखते हुए, कार्डबोर्ड को बीच में रखते हुए और इस कपड़े को हम चारों तरफ इस तरह से लपेटेंगे और इसको यहाँ पर पैक करेंगे। तो इसको हम यहाँ पर पहले सिल देंगे और काफ़ी टाइट सिलना है। इतना सिलने के बाद यहाँ पर इसको हम फोल्ड करेंगे और यहाँ भी इसमें हम सिलाई कर देंगे। नीचे का हिस्सा पैक करने के बाद अब ऊपर से इसको हम पैक करेंगे टाइट फिट बैठाते हुए। और यहाँ पर एक मैग्नेट लिया है हमने, वो इसके अंदर डाल देंगे। जिधर सिलाई वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है उधर कार्डबोर्ड के तरफ यहाँ पर डाल देंगे और उसको डालने के बाद इसको भी हम फाइनली मोड़ के सफाई के साथ पैक कर देंगे। और मैग्नेट जो है इसके अंदर हमारा बैक साइड में पैक हो चुका है। तो मैं आपको दिखाती हूँ ये किस तरह से चिपकेगा। ये देखिए, ये हमारा मैग्नेट यहाँ पर है ये, और वो घूमता रहेगा, लेकिन फ्रिज में जब हम चिपका देंगे, जैसे चिपकाएंगे तो वो उसी अवस्था में चिपका रहेगा। अब मिरर लेंगे, मिरर को थोड़ा सा इधर नीचे रखते हुए इस तरह से और एक स्क्वायर बना लेंगे पेंसिल से। इसको बनाने के बाद ये हमारी जगह सेट हो गई। अब इस पर हम थोड़ा मजबूत धागा लेंगे। ये मैंने एम्ब्रॉयडरी थ्रेड ले रखा है और जिधर ये निशान लगाया है उसके नीचे वाले कोने पर यहाँ पर पहले हम नॉट दे देंगे डबल इस तरह से। अब इसमें कुछ मोती डालेंगे अब एक ये कोई कौड़ी ले लेंगे। प्लास्टिक की कौड़ियाँ भी मार्केट में मिलती हैं, उनको भी लिया जा सकता है। और इस होल में से इसको पास करते हुए तो इसमें हम एक बड़ा मोती और डालेंगे और एक कौड़ी और डालेंगे। इस तरह से करने के बाद अब ये जो पहले के मोती हैं इनमें से हम वापस निडल को पास करेंगे। और इसको हमने कुछ इस तरह से पास कर लिया है। इसको थोड़ा खींच लेंगे। ये हमने कुछ इस तरह से इसमें बना दिया। अब यहाँ पर इसको हम फिर से नॉट दे देंगे। इसको कट कर देंगे तो ये हमारा कुछ अभी इस तरह से कंप्लीट हुआ। और अब यहाँ पर जो हमने स्क्वायर खींचा था इस पर हम ग्लू रखेंगे, फैब्रिक ग्लू। आप ग्लू गन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको हम इस पर यहाँ पर लगा देंगे। इसको लगाने के बाद अब हम इस पर मोती चेन का काम करेंगे चारों तरफ से। और अब मैं बनाती जाऊंगी, आप लोग देखते जाइएगा।
इसको कुछ इस तरह से तैयार करने के बाद ये मेरे पास कैमल का ग्लास लाइनर है, इससे हम इस नोट को डार्क करेंगे। ये हमने लिख दिया नोट, और थोड़ी सी कलाकारी यहाँ पर भी कर देंगे। और ये हमारा फ्रिज मैग्नेट कंप्लीट। जब हम राजस्थानी बंधनवार बना करके दरवाज़ा सजा सकते हैं, कुशन कवर बना सकते हैं, सब कुछ राजस्थानी लुक दे सकते हैं, तो इस तरह से एक फ्रिज मैग्नेट भी बना करके फ्रिज पर अटैच कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये पीस आपको पसंद आया होगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, आइकॉन बेल बटन दबाना ना भूलें, लेकिन इसको सूखने के बाद ही इस्तेमाल करें। नंदिनी फिर मिलेगी। नमस्कार।